ᱟᱭᱳ ᱠᱚ, ᱵᱟᱵᱟ ᱠᱚ, ᱵᱚᱭᱦᱟ ᱠᱚ, ᱢᱤᱥᱤ ᱮᱨᱟ ᱠᱚ, ᱢᱟᱹᱡᱷᱤ ᱜᱚᱢᱠᱮ ᱠᱚ, ᱯᱟᱨᱜᱟᱱᱟ ᱜᱚᱢᱠᱮ ᱠᱚ, ᱛᱤᱨᱞᱟᱹ ᱦᱚᱯᱚᱱ ᱠᱚ, ᱡᱟᱜᱽ ᱠᱚ ᱵᱩᱨᱩ ᱧᱮᱯᱮᱞ ᱨᱮᱠᱚ ᱥᱚᱦᱚᱨ ᱥᱮᱴᱮᱨ ᱟᱠᱟᱱ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱠᱚ ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱥᱮᱫ ᱠᱷᱚᱱ ᱞᱟᱦᱟᱛᱮ ᱞᱟᱥᱟᱲᱦᱮᱫ ᱡᱚᱦᱟᱨ᱾ ᱥᱟᱶᱛᱟ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ, ᱟᱹᱨᱤᱪᱟᱹᱞᱤ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ, ᱵᱚᱸᱜᱟ ᱵᱟᱠᱷᱮᱲ ᱟᱞᱚ ᱦᱤᱨᱤᱡ ᱯᱟᱹᱥᱤᱨᱚᱜ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱜᱩᱨᱩ ᱜᱚᱢᱠᱮ ᱚᱞ ᱪᱤᱠᱤ ᱚᱰᱚᱠ ᱠᱟᱛᱮ ᱠᱤᱱ ᱜᱟᱵᱟᱱ ᱦᱚᱴᱚ ᱠᱟᱫᱟ ᱡᱮ ᱵᱷᱟᱨᱚᱛ ᱡᱟᱠᱟᱛ ᱨᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱨᱮᱜᱮᱢ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ, ᱟᱢᱟᱜ ᱡᱟᱹᱛ, ᱟᱢᱟᱜ ᱫᱷᱚᱨᱚᱢ, ᱟᱢᱟᱜ ᱯᱟᱹᱨᱤᱥ, ᱟᱢᱟᱜ ᱥᱟᱹᱜᱟᱹᱭ, ᱱᱚᱣᱟ ᱡᱩᱫᱤᱢ ᱢᱟᱱᱟᱣ ᱠᱮᱜᱼᱟ, ᱛᱤᱥ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱢ ᱟᱯᱟᱫᱟ᱾ ᱚᱱᱟᱛᱮ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱠᱚᱴᱷᱮᱱ ᱟᱹᱞᱤᱧᱟᱜ ᱟᱨᱫᱟᱥ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱜᱩᱨᱩ ᱜᱚᱢᱠᱮ ᱛᱟᱹᱠᱤᱱ ᱞᱟᱹᱭ ᱦᱚᱴᱚ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ ᱠᱤᱱ, ᱚᱱᱟ ᱡᱚᱛᱚ ᱱᱤᱡᱮᱨᱟᱜ ᱢᱚᱱᱮ ᱨᱮ ᱨᱮᱫ ᱫᱚᱦᱚ ᱠᱟᱜᱼᱟ ᱵᱚᱱ ᱟᱨ ᱱᱚᱣᱟ ᱥᱟᱶᱛᱟ ᱵᱷᱟᱨᱚᱛ ᱡᱟᱠᱟᱛ ᱨᱮᱜᱮ ᱩᱛᱱᱟᱹᱣ ᱟᱵᱚᱱ᱾ ᱟᱵᱚ ᱦᱚᱸ ᱪᱮᱫ ᱛᱮᱦᱚᱸ ᱵᱟᱵᱚᱱ ᱠᱷᱟᱴᱚᱣᱟ᱾ ᱛᱤ ᱡᱟᱸᱜᱟ, ᱢᱮᱫ ᱢᱩᱴᱷᱟᱹᱱ ᱥᱟᱱᱟᱢᱟᱜ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱡᱟᱱᱟᱢ ᱟᱭᱳ ᱟᱲᱟᱝ ᱦᱚᱸ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱚᱞ ᱪᱤᱠᱤ ᱦᱚᱸ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱪᱮᱫ ᱛᱮᱦᱚᱸ ᱵᱟᱵᱚᱱ ᱠᱷᱟᱴᱚᱣᱟ᱾ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱦᱚᱸ ᱡᱟᱦᱮᱨ ᱜᱟᱲ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱦᱚᱸ ᱜᱚᱥᱟᱲᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱠᱷᱚᱱ ᱜᱮ ᱥᱮᱫᱟᱭ ᱥᱟᱨᱱᱟ ᱵᱤᱨ ᱨᱮ ᱦᱟᱯᱲᱟᱢ ᱠᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱥᱟᱶᱛᱟ ᱠᱚ ᱵᱟᱧᱪᱟᱣ ᱟᱠᱟᱫ, ᱚᱱᱟ ᱦᱚᱨ ᱠᱤᱱ ᱞᱟᱹᱭ ᱦᱚᱴᱚ ᱟᱠᱟᱫ, ᱚᱱᱟᱜᱮ ᱡᱚᱛᱚ ᱵᱚᱱ ᱯᱟᱸᱡᱟᱭᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱜᱮ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱠᱚᱴᱷᱮᱱ ᱟᱹᱞᱤᱧᱟᱜ ᱟᱨᱫᱟᱥ ᱛᱟᱦᱮᱸᱭᱮᱱᱟ᱾ आज श्रद्धांजलि दिवस में रघुनाथ मुर्मू को क्या संदेश देना चाहेंगे आप? आज ये जो गुरु गोमके का श्रद्धांजलि दिवस में हमारा पूरा भारत के हर कोने से उपस्थित है और इस देश के अंदर में, प्रदेश के अंदर में हमारा हर चीज़ है। हमारा अपना स्क्रिप्ट है, अपना मातृभाषा है, अपना धर्म स्थान है, अपना पहचान के लिए हमारा हर चीज़ रखा हुआ है। उसको नहीं बिखरना, एक सूत्र में बांध के गया है और समाज को अच्छा मार्गदर्शन देने का काम किया। इसीलिए आज इस अवसर पर सभी उपस्थित हमारा सभी सज्जन से हमारा निवेदन है कि इन रास्ता को अपना के एक समाज को आगे बढ़ाना करना है, भाई बंधुता को बढ़ाना है, ताकि हम लोग जो गुरु गोमके का जिस उद्देश्य है, उस उद्देश्य को हम लोग अपना मन का, अपना हृदय में हम लोग अपना किए इस समाज के बीच में काम करेंगे और इस स्वतंत्र भारतवर्ष के अंदर में एक अच्छा पहचान दिलाने का काम करेंगे और समाज को उत्थान करने का काम करें। और इसी समाज को भारतवर्ष के अंदर में बहुसंख्यक में आदिवासी है, उसको एक सरना कोड भी उनको दिया जाए कि इनका एक अलग अस्तित्व है, अलग पहचान है, इनका सरना कोड से इनका एक पहचान हो। भारतवर्ष में कोई भी कोना में हो, अपना एक उनका एक पंडित रघुनाथ मुर्मू का जो वचन है और एक सूत्री में जो काम करने का काम है, उसी का अमल करना है। और भारतवर्ष के अंदर में अपना सरना कोड से मिले और पहचान हमारा रहे। इन्हीं संदेश के साथ अपना विचार समाप्त करता हूँ। जोहार। Thank you. ଧନ୍ୟବାଦ।